বিজেপির বিরুদ্ধে মহারাজ প্রদ্যুৎ কিশোরের বিশেষ বক্তব্য বিজেপির বিরুদ্ধে মহারাজ তীব্র প্রকাশ করেছেন মহারাজ কি বলেছেন বিজেপির বিরুদ্ধে শুনুন তারই বিশেষ বক্তব্য এই বক্তব্য প্রত্যেকের বিশেষভাবে শোনা উচিত দিল্লিতে স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী অমিত শাহের সঙ্গে মহারাজ প্রদ্যুতের বৈঠক এবং ওয়ান টোয়েন্টি ফাইভ অ্যামেন্ডমেন্ট নিয়ে কথা বলছেন আবার রাজ্যে ফিরেই নাম না করে বিজেপির বিরুদ্ধে তীব্র ক্ষোভ প্রকাশ মহারাজ প্রদ্যুদের কেন বলছেন কি উদ্দেশ্যে সেই বক্তব্য শুনুন ঠাকুর নিউজ ত্রিপুরা ওয়ান চ্যানেলের সাথে आपका खान सब तोड़ा जाएगा अगर आज आपको गरीब रखा तो 100 सौ रुपए देकर भाई को भाई से लड़ाया जाएगा अगर साल को गरीब रखा तो एमएलए एमएलए से फाइट करेगा लीडर लीडर से फाइट करेगा भाई भाई से फाइट करेगा क्योंकि तो गरीब के पेट में खाना नहीं है गरीब का बच्चा को तो शिक्षा नहीं है गरीब रखो बाद में पैसा देकर तीपराशा को से फाइट कराएगा कभी जमा किया अभियान के नाम में कभी आईपीएस की तीव्र

ये पॉलिसी है पिछले पचहत्तर साल से बोलने के लिए जगदीश बाबू का सबसे बड़ा दुश्मन राजेशमक जमा क्या है तो उसका सबसे बड़ा दुश्मन एक बिया में आप त्रिपुरा है आपका दुश्मन फाइटिंग है यह बर्मा है आप कृष्ण है ये हिंदू है ये मुसलमान है ये बोलकर हमको फाइटिंग किया जाता है लेकिन अगर कला में देखो अगर कला में रात में सीपीएम का लीडर कांग्रेस का लीडर और जो सरकार में है वो भी सब कहते अड्डा मारता है उसको उन लोगों का छांसा होता है पर हम लोग गरीब लोगों को जाति के नाम में धर्म के नाम में और थोड़ा सा पैसा सा। जो भी पैसा आता है वो आगे चला जाता है जो भी पैसा आता है वो उदयपुर जाता है जो भी पैसा आता है वो धर्म आता और गरीब एरिया में आपको एक सौ रुपया दिया आपको थोड़ा सा रेगा दिया और हम लोग खुश सबको लगता है सबको तो मिले है, है लेकिन पैसा तो कला में पहले आता है जगदीश बाबू जब दीदी रुपया भेजता है सबसे पहले रुपया कहां आता है कला तो है ज्यादा नहीं ये पॉलिसी है दिस इज अ पॉलिसी ऑफ डिवाइड एंड रूल देर इज नो पार्टी देर इज नो पार्टी देर इज रिच पीपल एंड देर आर पुअर पीपल देर इज नो पार्टी देर इज पीपल साफ वु आर बी डिफरेंट एंड देन देर आर लीडर्स भी सीपीएल कांग्रेस बीजेपी कहा एंड बिजनेस, खुद का बिजनेस इसको अगर तोड़ना है इसको अगर तोड़ना है तो एक रहो क्यूकी आपका वोट भी एक है और जिसके पास करोड़ रुपया है उसके पास भी एक वोट है कि नहीं आपके पास भी एक वोट है और जिसके पास पांच करोड़ है उसके पास भी एक वोट है लेकिन आपका वोट को बांटा जाता है ही बोल रहा हूं आपका वोट को बांटा जाता है भारत के नाम में जमतिया जयपर्मा कहीं कहीं मुसलमान हिंदू क्रिश्चियन आपका वोट को बांटा जाता है उनका वोट बांटता नहीं है इसके लिए पैसा उनके पास रहता है हमको भी मांगना पड़ता है इसके लिए मैं बोलता हूं पार्टी को से पहले अपना कम्युनिटी का इंटरेस्ट देखो अपना बच्चे का भविष्य को देखो मैं कोशिश कर रहा मैं रोज बोलता हूं अपने लीडर को आईपीएस से फाइट मत करो विकास के मनबर से फाइट जितेंद्र चौधरी सरफ न करो फाइने करो जिस्मे पांच छह महीने में हम लोग मैं आपके लिए फाइट करूंगा तो लेकिन यहां में अपना माँ अपना बहन अपना पुरोहित, अपना अपरा अपना सा हमको सपोर्ट चाहिए और मैं जानता हूं कि गलती हुआ है लेकिन आज भी आपके दिल में आपका मुकाबला करीब थोड़ा प्यार है मैं चाहूंगा मैं राजा हो सकता हूं लेकिन आपके लिए आपका प्यार के लिए मैं भूखा हूं आपका आशीर्वाद के लिए मैं भूखा हूं जब एक गरीब पिप्रास जब एक गरीब व्यक्ति मुझे सपोर्ट करता है ना तो मुझे एमएलए एमबीसी ईएम का भी सपोर्ट करना चाहिए आई प्रॉमिस यू अगर आप फाइट कोई यू आज ये खुला है ये खुला है इट्स अ वेरी गुड थिंग टोनी लेकिन इससे खुश होने से कुछ नहीं वन ट्वेंटी फिफ्थ अमेंडमेंट मिलेगा लेकिन उसके बाद खुश होने से कुछ नहीं होगा ये दिल मांगे घोर हम लोग ये जमीन का मालिक है सिर्फ महाराजा नहीं हम लोग सब ये जमीन का मालिक है और जब तक हमको अपना जमीन का अधिकार अपना कॉन्स्टिट्यूशनल सोल्यूशन नहीं मिलेगा तब तक मैं हंसते रहूंगा मैं हाथ जो रहूंगा लेकिन শুনলেন মহারাজ প্রদ্যুতের এই বিশেষ বক্তব্য অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ তিনি কি বলতে চেয়েছেন বুঝিয়েছেন আপনারা আগামী তিন চার ছয় মাসের মধ্যে তিনি আবারও আন্দোলনে নামবেন যদি অধিকার না পায় তিপ্রাসাকে শেষ পর্যন্ত অধিকার দিয়ে যেতে চান তিনি বলছেন অ্যামেন্ডমেন্ট পেয়েই অর্থাৎ ওয়ান টোয়েন্টি ফাইভ অ্যামেন্ডমেন্ট যেটা রয়েছে সেটাতেই তিনি খুশি নন কারণ অধিকার পেতে হবে তিপ্রাসাকে তিনি অধিকার দিয়ে যেতে চান মাননীয় মন্ত্রী বিকাশ বর্মা জিতেন্দ্র চৌধুরী তাদের বিরুদ্ধে ফাইট নয় ফাইট তাদের সাথেই করো যারা সব কিছু দখল করে রেখেছে যাদের কাছে পাঁচ কোটি টাকা আছে তাদের কাছে এয়ারপোর্ট আছে অর্থাৎ তিপ্রাসা আবারও আন্দোলনে নামছে মহারাজ প্রদ্যুতের বার্তা আপনারা শুনলেন আপনাদের কি মনে হয় মহারাজ প্রদ্যুৎ যে বক্তব্য দিলেন অর্থাৎ নাম না করেই তো বিজেপির বিরুদ্ধে বক্তব্য অথচ ত্রিপ্রামথা দল কিংবা সরকার তাদের হাতে রয়েছে তারা সরকারের সাথে অ্যালায়েন্স হচ্ছে অ্যালায়েন্স করেছে সরকার চলছে বিজেপি আই পি টি রাজ্যে মহারাজ প্রদ্যুৎ দিল্লিতে গিয়ে স্বরাষ্ট্রমন্ত্রীর সঙ্গে কথা বলছেন আগামী কয়েকদিন পর আবারও যাবেন তো মহারাজ প্রদ্যুতের এই বক্তব্য তিপ্রাচার উদ্দেশ্যে আপনার কি মনে হয় আপনারা কি মনে করছে জানাতে পারেন কমেন্টস বক্সে এবং তিনি বলছেন গরিব তিপ্রাসাকে নিয়ে তার যে চিন্তা ভাবনা কারা ফাইট করে মারাঠি গুজরাটিরা ফাইট করে না ফাইট করছে আদিবাসী আদিবাসী তাদের বিরুদ্ধে লাগিয়ে দেওয়া হচ্ছে এই বিষয়গুলোকে আপনারা কীভাবে দেখছেন আপনার মতামত জানাবেন নিউজ ত্রিপুরা ওয়ান চ্যানেলের কমেন্টস বক্সে